हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, मैं पीयूष आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में हम सबवूफर, बूफर्स और स्पीकर्स के बारे में आपको रिव्यू देंगे और कुछ ब्रांड्स जैसे फ्रेडो, सेलकॉन, टकराल या और भी अदर ब्रांड्स हैं तो उनका हम साउंड टेस्ट करेंगे। लो पास पे कैसे इफ़ेक्ट देंगे वो भी आपको दिखाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं 6.5 इंच के वूफर से। तो फ्रेंड्स, ये दो वूफर आपके सामने है। लेफ़्ट साइड में है टकराल और राइट साइड में है फ्रेडो, और इन दोनों को हम कंपैरिजन करेंगे। इसके बाद इन दोनों का साउंड टेस्ट करेंगे। टकराल में आपको एक सिंपल कोन देखने को मिलती है, फैब्रिक टाइप में इसका कोन मटेरियल है, और जबकि फ्रेडो में पॉलीप्रोपिलीन की कोन मिलती है। और नीचे कोन के बैक साइड में एक टेक्सचर आपको देखने के लिए मिलेगा, और इससे इसका बेस बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है। और दोनों साइड बाय साइड कंपैरिजन करेंगे तो इन दोनों की मैग्नेट तो सेम ही है, लेकिन साउंड क्वालिटी में आपको डिफरेंस देखने के लिए ज़रूर मिलेगा। और जो रबर फोम सराउंड होता है इसका, ये पैडिंग आप देख रहे हैं, ये टकराल में थोड़ी पतली है और फ्रेडो में थोड़ी मोटी है। तो चलिए देखते हैं इसका साउंड टेस्ट। फ्रेंड्स, मेरी तरफ से फ्रेडो को थम्स अप है, बहुत सॉफ्ट बेस है इसका। तो फ्रेंड्स, ये वर्ल्टैक का 10 इंच का सबवूफर है और इसकी कोन की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, और सराउंड में जो कोन में रबड़ लगी हुई है ये भी काफ़ी हैवी है, और जंप भी इसका बहुत अच्छा है। मैग्नेट भी आप देख सकते हैं, नियोडियम मैग्नेट में है। ये थोड़ा एक्सपेंसिव वूफर है, वर्ल्टैक कंपनी की तरफ से आता है। WT-105 मॉडल है इसका। और कोन में भी आप देख सकते हैं, कोन में भी वैसा ही टेक्सचर है जैसे फ्रेडो में था, लेकिन उससे भी हैवी कोन है इसकी, और ये इम्पोर्टेड कोन है, और ये काफ़ी महंगी आती हैं, लेकिन इनसे साउंड बहुत अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स, इसका भी साउंड टेस्ट देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आते हैं बेसिक साइज़ कह लीजिए या बेसिक मॉडल्स कह लीजिए, जो सभी के पास घरों में मिल जाते हैं। तो इनमें दो तरह की क्वालिटी मेरे पास है। एक ये लो क्वालिटी है राइट साइड में, और लेफ़्ट साइड में है ये थोड़ी हैवी क्वालिटी है। मैग्नेट भी इसकी काफ़ी हैवी है, और कोन की क्वालिटी भी इससे बढ़िया है। तो 10 इंच का वूफर अगर आप कोई देख रहे हैं नॉर्मल रेंज में, ये 600 से 650 की रेंज का वूफर है। एल्युमिनियम बास्केट में है। मैग्नेट भी इसकी 120x20 की है, और कोन की क्वालिटी भी ठीक ठाक है। ये जुपिटर की कोन है, जो आपने देखी होगी, जो डीजे के स्पीकर्स आते हैं उनमें ये आपको देखने के लिए मिलेगी, और ठीक ठाक बेस इससे आती है। तो 150 वाट तक के एम्प पे अगर आप इसको चलाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया ही चलेगा। और इससे ऊपर इसकी आवाज़ फटने लगती है, डिस्टॉर्शन बहुत इसकी आवाज़ में आता है। लेकिन फ्रेंड्स, इसमें अगर आपको दो ऑप्शन में से कोई एक चूज़ करना हो तो आप बुटाइल रबड़ वाली कोन का ही कोई चूज़ करना, बहुत अच्छी बेस आती है इससे। तो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।